अपाची 160 4V है, ये अभी बनी है। 2 दिन पहले ये कंपनी में इसका काम हुआ है। सर्विस हुई थी फुल इसकी, और इसकी टैपिट भी मिलाई गई थी। टैपिट तो मिला दी गई, पर फिर उसके बाद जो है साउंड बढ़ गया। कस्टमर लेके आया कंपनी से तो बोला कि 100 किलोमीटर के बाद जो है साउंड इसका चेंज हो गया था, बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगी थी। तो कस्टमर लेके आया तो इसको खोल के जब देखा गया तो इसका सब केम रॉकर तो टूट ही गया था, इसकी बेरिंग वेरिंग। अब प्लग व्लग देखिए, इसका जो है डुप्लीकेट पड़ा हुआ था, चाइना वाला प्लग इसमें लगा था। बाकी इसका सामान अरेंज करने में थोड़ी प्रॉब्लम हुई, पर सामान तो मिल गया। सामान मिल रहा था, पर कंपनी वाला बोल रहा था कि आप बाइक लेके आइए, यहीं बनवाइए। तो फिर बाइक ले जाना, फिर कस्टमर बोला नहीं आप बनाइए, कहाँ लेके जाएंगे। अब तो सामान तो खैर अरेंज हो गया, पर सामान इसका बहुत महंगा था। इसका केम समझ लीजिए 1803 रुपये MRP थी, आपने देखा होगा इसके बॉक्स पे। बाकी इसके सारे ही सामान ख़राब थे। केम, रॉकर के साथ जो पिन लगती है, ये देखिए, ये दोनों पिन भी, एक पिन ख़राब थी तो एक पिन में दाग था, और दोनों ही पिन नहीं डाल दिया गया। सामान सब इसका जेन्युइन मिल गया है। ये इसकी हेड की बीडिंग है, 198 MRP इसकी है। तो फाइनली इसको बांध लेते हैं, अब पैक करते हैं। टैपिट आप अपने हिसाब से सेट कर लें। बाकी इसके रॉकर में तो लिखा ही होता है, एग्जॉस्ट साइड जो रहता है उसमें एग्जॉस्ट साइड का लिखा रहता है, इनटेक साइड का IN बना रहता है, वो इनटेक साइड लगता है, कार्बोरेटर की साइड। इसकी टाइमिंग चेन की बोल्ट में भी उल्टी चूड़ी थी। तो आप लोग जब भी खोलें तो इसका बोल्ट जो है ध्यान से खोलें, या लड़के अगर खोल रहे हैं तो उनको बता दें। प्लग इसका ये जेन्युइन मंगा लिया है, NG के प्लग सबसे बेस्ट होता है। तो आप